Hi, good morning, students. We present here to explain the central idea of the poem How to Tell Wild Animals. यानी हम जंगली जानवर को कैसे बताएं. द पोइट सजेस्ट, हमें पोइट ये सुझाव देते हैं सम ऑफ द डेंजरस वेज, कि कुछ ऐसे खतरनाक तरीके हमें बता रहे हैं टू आइडेंटिफाई, कि हम किस तरह से पहचानें द वाइल्ड एनिमल्स, जंगली जानवरों को. द पोएम इज़ फुल ऑफ ह्यूमरस एग्जाम्पल्स व्हेन द पोइट ट्राइज टू डिस्टिंग्विश वन एनिमल फ्रॉम द अदर. कवि हमें इसमें बहुत हास्यास्पद उदाहरण बताते हैं, यानी हमें बहुत हंसी आती है. ऐसे एग्जाम्पल्स वो देते हैं कि किस तरह से एक जानवर को हम दूसरे से अलग करके पहचान सकते हैं, यानी जानवरों में क्या अंतर होता है, हम किस तरह से उन्हें पहचानें. द पोएम इज़ एजुकेटिव, ये पोएम शिक्षाप्रद भी है. एज इट आल्सो टेल्स अस, क्योंकि ये हमें ये भी बताती है वेरियस फीचर्स ऑफ द वाइल्ड एनिमल्स, कि जंगली जानवरों की अपनी अलग अलग क्या विशेषताएं होती हैं और उनकी क्या पहचान होती है.